रिलैक्स रखिएगा। ठीक है, छोड़िए। रिलैक्स। हाँ, छोड़िए। गहरी सांस लें, धीरे छोड़ दे, धीरे छोड़ दे। धीरे छोड़ दो, छोड़ दो, धीरे छोड़ दो। धीरे छोड़ दे, हाँ रिलैक्स, हाँ छोड़ दे। धीरे छोड़ेंगे, बिल्कुल धीरे छोड़ दीजिए। हाँ, धीरे छोड़ेंगे, बिल्कुल भी रिलैक्स। छोड़िए, छोड़। हाँ, बहुत बढ़िया। पेट के पहले जाओ। हाथों को बाहर, आराम से इस पर बाहर। क्या हो रहा है? हम्म, ठीक है, धीरे छोड़ोगे, बस ठीक है। हाँ, धीरे छोड़ोगे, रिलैक्स, छोड़ो, छोड़ो छोड़ो। बहुत बढ़िया। रिलैक्स रखना, ढीला छोड़ दो, छोड़ दो। बस, एक बार और ढीला छोड़ दो फिर। बहुत बढ़िया। गहरी सांस लो, ढीला छोड़ो, छोड़ो। बहुत बढ़िया। ठीक है, फिर से ढीला छोड़ो। बस, रिलैक्स रखो। हाँ, हाँ, रिलैक्स रखना। ठीक है, गहरी सांस लें। हाँ, गहरी सांस लें, ढीला छोड़े। हाँ, छोड़े, छोड़े, हाँ। ठीक है, एक बार और गहरी सांस लेंगे, ढीला छोड़ेंगे, छोड़ी छोड़ी छोड़ी। बस, हाँ, हाँ, ढीला। बहुत बढ़िया। हम्म, रिलैक्स। रिलैक्स, ठीक है, ढीला छोड़ेंगे बिल्कुल। बस, बहुत बढ़िया। एक बार और इधर ढीला छोड़ेंगे, छोड़ दो, छोड़ दो। बस, सीधे हो जाओ जरा, सीधे हो जाओ, सीधे लेट, सीधे होके लेट जाओ। आप यहाँ मिलिए ज़्यादा बेहतर है। तो पटना गहरी सांस लेंगे, ढीला छोड़ेंगे, रिलैक्स। बस, ठीक है। एक बार और गहरी सांस लेंगे, ढीला छोड़ेंगे। बस, हाथ उठाते, हाथ उठाते, तब जाएगा। रिलैक्स रखेंगे, ढीला।
दोनों घुटने मोड़े, मोड़ो इसको, हाँ मोड़ो, हाँ गहरी सांस लो, हाथ पेट पे रखो, हाँ ठीक है, ढीला छोड़ दो, रिलैक्स छोड़ दो, ये हाँ ठीक है। मैं इधर करवट ले लो आप। हम्म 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 हम्म। ठीक है, हम्म। ठीक, ऐसे हाँ, ढीला, बस ढीला ढीला छोड़ो, हाँ इससे ज़्यादा प्रेशर नहीं लगा सकते आप पे, ठीक है, चलिए आइए। और थोड़ा सा और आगे आएंगे, बस छोड़ दीजिए, रिलैक्स छोड़ दीजिए, ढीला, बस सीधे इधर खड़े हो जाए, सीधे, पहले सीधे एक बार सीधे हो जाएंगे, सीधे सीधे होइए, बेटा ब्लू तौल देना, बस दोनों पैर क्लोज करो, सटाओ, ढीला छोड़ो, रिलैक्स, हाँ सब उठाओ, हाँ धीरे धीरे उठाओ, करवट लेके उठ जाओ, आराम से जैसे उठना चाहो वैसे उठ जाओ, ठीक है, ठीक है, इसमें बैठो, एक पैर इधर एक पैर उधर करके ऐसे बैठना, एक पैर उस साइड करो, हाँ हम्म हम्म। ऐसे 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 ढीला, ऊपर, ढीला, सीधा बैठो, गर्दन पीछे लाओ, ढीला छोड़ो, रिलैक्स, गर्दन इधर देखो, इधर जाओ, इधर देखो जरा, देखो जरा, ढीला, बहुत बढ़िया, गर्दन ऊपर नीचे करो, हम्म, इधर ले जाओ इस साइड, हम्म हम्म, ठीक है, अभी कैसा लग रहा है, किधर नहीं जा रहा है, इधर कुछ हल्का हुआ, इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, ठीक है, ये इधर नहीं जा रहा है ना, इधर, हाँ अब ले जाओ, हम्म ठीक है, बस एक बार और, रिलैक्स, ये एक बार, हाँ चलो सीधे लेट जाओ, नीचे, और नीचे आके, हाँ बस बस बस, लेट जाओ, थोड़ा ऊपर आओ, थोड़ा थोड़ा सा ऊपर आ जाओ, हाँ, गर्दन ढीला छोड़ेंगे, बस रिलैक्स, हाँ ढीला छोड़ो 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 छोड़ो, वाह, गहरी सांस लो,
पेट ठीक रह रहा है? गहरी सांस लो एक बार, ढीला छोड़ो, गहरी सांस लो, ढीला छोड़ो, हाँ गहरी सांस लो, ढीला छोड़ो, छोड़ो छोड़ो, हाँ एक बार फिर से गहरी सांस लो, ढीला छोड़ो, छोड़ो, हाँ एक बार और ढीला छोड़ो, ठीक है धीरे धीरे उठ जाओ। ये जो होती है कर दो बेटा।